कैट की आवाज निकाली जाएगी अब आवाज निकाली जाएगी गाय की, भैंस की आवाज निकाली जाएगी भैंस की। अब आवाज निकाली जाएगी कौवे की। अब आवाज निकाली जाएगी कबूतर की। अब आवाज निकाली जाएगी शेर की। अब आवाज निकाली जाएगी डोंकी की। अब आप अब आवाज निकाली जाएगी बकरे की। क्या बकरा। अब आवाज निकाली जाएगी डॉग की। अब नहीं गाय। अब आवाज निकाली जाएगी चील की। मेरा हो गया।